सभी राज्यों के मौसम की पल पल की खबरें पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। भारतीय मौसम विभाग ने देश के 10 राज्यों में अगले कुछ ही घंटों में भारी बारिश को लेकर रेड अलर्ट जारी कर दिया है। दोस्तों, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड समेत देश के कई राज्यों में अलर्ट जारी हो चुका है। उत्तराखंड, यूपी, बिहार और मध्य प्रदेश में भारी से अति भारी बारिश का अलर्ट जारी। और वहीं पूर्वी राजस्थान के कई हिस्सों में भारी बारिश की वजह से बाढ़ के हालात भी पैदा हो सकते हैं। देश के कई हिस्सों में बारिश का दौर शुरू होने वाला है। मौसम विभाग की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि एक नया पश्चिमी विक्षोभ उत्तर भारत में हवा के ऊपरी भाग में जो है सक्रिय हो चुका है। यही नहीं, आने वाले 2 से 3 दिनों के दौरान जम्मू कश्मीर के कई हिस्सों में बारिश अति भारी बारिश होगी। इसके साथ ही उत्तराखंड के कई हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश को लेकर चेतावनी है। उत्तर प्रदेश के बाराबंकी, देवरिया, गोरखपुर, कुशीनगर, महाराजगंज, गोंडा, बस्ती, बलरामपुर में भारी बारिश के आसार हैं। वहीं राजस्थान के डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, प्रतापगढ़ जिलों में तेज हवा के साथ बारिश को लेकर चेतावनी जारी की गई है। तो भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक मानसून काफ़ी सक्रिय हो चुका है और आने वाले 2 से 3 दिनों के दौरान भारी बारिश के आसार जताए गए हैं। तो वीडियो को आप लाइक और शेयर भी जरूर कर दें। धन्यवाद।